हेलो माय ब्यूटीफुल फैमिली, ये मैं बनाने जा रही हूँ अपने लिए काढ़ा। मैंने 1 लीटर पानी लिया, उसको मैंने उबाल दिया अच्छे से। अब ये रेडीमेड काढ़ा है। ये मेरे सासू माँ मेरे को लेके आए डिस्पेंसरी से। बाहर पंसारी की दुकान से भी मिल जाएगा। ये ड्राई जिंजर पाउडर है, 1 इलायची है, 3 से 4 लौंग है, दालचीनी है, काली मिर्च है और अजवाइन है। ठीक है, ये सारा चीज़ें मैं इसके अंदर डाल दूँगी और इसको अच्छे से ढक के बॉईल करेंगे और इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये पानी आधा रह जाता है। कम आंच पे इसको ढक के पकाना है, इतना याद रखना है। और बस ये जो साइड का बचता है इसको हमने थोड़ा सा बीच में कर देना है, मसाला जो लग जाता है साइडों में। और इसको मैंने ढक के पकाऊंगी। 15 से 20 मिनट लगेंगे, ये अच्छे से कढ़ जाएगा। काढ़े का मतलब ही वही होता है जो कढ़ कढ़ के बने, इट्स मीन काढ़ा। ठीक है, जब ये पानी आधा हो जाएगा फिर हम इसको लेंगे। तो मैं अभी इसको ढक देती हूँ, ढक के इसको मैं बॉईल होने देती हूँ। तब तक मैं कोई और काम कर लेती हूँ। अभी इसको 10 से 15 से 20 मिनट ज़रूर लगेंगे। ये देखिए, ये पानी आधा हो गया है, आप देख रहे हैं। जब मैंने डाला था तो ये कितना पानी था। अब मैं एक ग्लास लूँगी, उसके अंदर मैं इसको स्ट्रेन कर लूँगी। ये मैं 3 बार लूँगी दिन में, ये वाला ग्लास। ठीक है, ये मेरा 2 बार मैं और लूँगी, दिन में मैं 3 बार लूँगी क्योंकि मेरा तबीयत ठीक नहीं चल रही है। तो मैं ये डेली अभी 3 टाइम ले रही हूँ, नहीं मैं ये सिर्फ दिन में 1 बार लेती हूँ। और मैं ये 4 से 5 ड्रॉप इसमें तुलसी की डालूँगी। बस इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। और आज थोड़ा मौसम भी अच्छा था तो मैं आज 2-3 दिन के बाद मैं बाहर निकली हूँ और मैं इसको भी बाहर जाकर थोड़ा धूप में बैठ के एंजॉय करूँगी। तो चलो चलते हैं बाहर और एंजॉय करते हैं।